नमस्कार दोस्तों, आप सभी का द विक्टेडा पे स्वागत है। कैसे हो आप लोग? आप सभी की टाइपिंग चल रही होगी, कई कई लोगों की टाइपिंग होने वाली है। आज की वीडियो में आप सभी को दिखाने वाला हूँ कि रिजेक्शन स्लिप कैसी होती है। बहुत बच्चों के मन में डाउट ये था कि अगर सब फेल हो जाते हैं तो फेल होने के बाद क्या डॉक्यूमेंट मिलते हैं और उन डॉक्यूमेंट का हम क्या यूज़ करें क्या ना यूज़ करें। देखिए चलते हैं वीडियो में, देखते हैं कि रिजेक्शन स्लिप कैसी होती है। आपको मेरे पीछे जो दिख रही है रिजेक्शन स्लिप है, ये यहाँ कहाँ की? ये पंजाब की है, जलंधर वाले सेंटर की है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है रिजेक्शन स्लिप कैंडिडेट कॉपी। दो बनाते हैं, कैंडिडेट कॉपी होती है, एक ऑफिशियल कॉपी होती है, दो तरह कॉपी होती है। तो यहाँ पर अगर आप डेट देखेंगे तो 4/9/2023 की डेट लिखी हुई है। यहाँ पर आपका रोल नंबर मेंशन होगा, कैंडिडेट का नाम, जैसे कैंडिडेट का नाम कुछ भी, जैसे मेरा नाम सूरज है, मेरे पिता के नाम जो भी है, और अप्लाइड पोस्ट, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाइड किए। देखिए ये लिस्ट दो मतलब दो लोगों के लिए है भाई, दो लोगों का चल रहा है, एक एसआई स्टेनो का चल रहा है और हेड कांस्टेबल मिनिस्टर चल रहा है। तो जिस भी पोस्ट के लिए आप होंगे, अगर मान लीजिए एसआई स्टेनो के होते तो यहाँ पे एसआई स्टेनो लिखा होता, अगर आप हेड कांस्टेबल मिनिस्टर तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर लिखा हुआ है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे, यहाँ लिखा है योर कैंडिडेचर फॉर द पोस्ट ऑफ, अब देखिए यहाँ एसआई स्टेनो भी लिखा हुआ है, हेड कांस्टेबल मिनिस्टर। अगर आप एसआई स्टेनो के तो एसआई स्टेनो पे टिक कर देंगे, अगर आप हेड कांस्टेबल मिनिस्टर तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर पे टिक कर देंगे। ठीक है मेरा भाई। इन बीएसएफ 2021-2020 रिजेक्टेड द फॉलोइंग ग्राउंड, रिजेक्टेड बाय ऑन, रिजेक्टेड ऑन लिखा है, बाय कुछ मुझे पता नहीं। उसके बाद यहाँ पर्टिकुलर्स लिखा हुआ है, किस क्या इसमें रीजन हो सकते हैं। तो रीजन अगर आप देखेंगे, मैं तो इसको बड़ा कर दूं अगर आप चाहो तो। इसमें लिखा है नॉट क्वालिफाइड इन स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर। अगर आप टाइपिंग में फेल होते तो आप किस तरह लिखा रहेगा, और यहाँ पर आप सभी के यहाँ पर देखेंगे तो टिक कर देंगे। अगर इसी तरह अगर आप स्टेनोग्राफर में फेल होते हैं तो लिखा हुआ है नॉट क्वालिफाइड इन स्किल टेस्ट स्टेनोग्राफर टेस्ट फॉर पोस्ट ऑफ असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, यहाँ पर टिक कर देते। ठीक है मेरे भाई। उसके बाद यहाँ पर उनकी एक मोहर लगेगी, जो उनकी मोहर है वो ये मोहर लगी रहेगी, और यहाँ पर आपसे सिग्नेचर करा लेंगे, सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, यहाँ पर आपसे सिग्नेचर करा लेंगे। उसके साथ ही साथ आपको यहाँ पर डेट मेंशन करवा देंगे, जिस डेट पे आपने आए थे वहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो सिग्नेचर ऑफ नेम ऑफ पीओ, जो भी आपका प्रेसिडिंग ऑफिसर होगा या मेंबर ऑफ रिक्रूटमेंट बोर्ड। जैसे कि आप सभी को पता है एक बोर्ड बनाई जाती है जिसमें एक प्रेसिडिंग ऑफिसर होता है, इसको एप्लेट अथॉरिटी भी कह सकते हैं, और उसके बाद उसमें मेंबर होते हैं। ठीक है। पीओ में अधिकतर सीओ वगैरह लेवल, सीओ लेवल या डीआईजी लेवल के लोग ही होती हैं। और मेंबर में आप सभी के डीसी हो सकते हैं, 2IC हो सकते हैं, आप सभी के एसी हो सकते हैं, असिस्टेंट कमांडेंट हो सकते हैं। तो इस तरह के लोग होते हैं। तो ये पूरी पूरी रिजेक्शन स्लिप है। मैं तो चाहता हूँ किसी बच्चे को ना मिले, मगर सबसे ज़्यादा ये रिजेक्शन स्लिप मिली है एसआई स्टेनो वालों में। एसआई स्टेनो का लगभग लगभग शायद आज की डेट में कंप्लीट भी हो गया। बस उनका कल जितने पास हुए कल उनका मेडिकल हो जाके खत्म हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा बच्चे थे नहीं वहाँ पर। और तो जो सीट है वो 11 सीट है, वो भी एसटी की सीट है। सारे कैंडिडेट एसटी के आ रखे हैं। बाकी अच्छा हो रहा है टाइपिंग, अभी तक आप किसी की अफवाहों पे मत जाओ। बहुत सारे बच्चे हमारे पास हुए हैं अभी भी और बहुत अच्छा कर रहे हैं। उनकी फ़ोटोज़ वगैरह मैं भी ग्रुप में डालूंगा जो पास हो रहे हैं, तो आपको थोड़ा मोटिवेशन लगेगा कि हाँ। और उनसे बातचीत करने के बाद मैं उनकी रिकॉर्डिंग आप सभी को मैं ग्रुप में डालना, तो आप ग्रुप से जुड़ जाइए। ग्रुप का लिंक मैंने टेलीग्राम पर दे दिया है, वहाँ पर जुड़ जाए। काफ़ी 1300 लोग लगभग हो चुके हैं वहाँ पर जो टाइपिंग से। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो बाहर के होंगे, और कुछ जो टाइपिंग से भी हैं। जो पास होते जा रहे हैं उनसे मैं एक रिक्वेस्ट ये करूँगा, अगर वो पास होते जा रहे हैं मेरे भाई, तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर लो। ठीक है। इस नंबर पे मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हो अगर आप पास हो जा रहे हो तो 73, ठीक है, तो नहीं चलेगा यार, इस पे चलेगा। आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर लेना, 7311999132। ठीक है मेरे भाई। जो भी कैंडिडेट पास हो जा रहे हैं इस नंबर पे कांटेक्ट कर लें, क्योंकि आप सभी को पता है जैसे एसएससी जीडी का सम्मान समारोह होता है, लोग सीजीएल या सीजीएल के लोगों के लिए करते हैं, वैसे मैं चाहता हूँ कि मैं आपके लोगों के लिए करूँ। ठीक है। क्योंकि अब इसके बाद आप मिनिस्ट्री में चले जाओगे, उसके बाद हमसे कम मुलाकात होगी, नहीं मुलाकात होगी, तो एक आखिरी मुलाकात या फिर आपके जो भी आपने काम किया उस काम को समाज में दिखाने के लिए कि आप अपनी मेहनत से क्या हासिल कर सकते हो, अपने हार्डवर्क से आप उस मुकाम को हासिल कर सकते हो जो जिसके लोग सपने देखते हैं। तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर बहुत अच्छी पोस्ट है, आपने देखा भी होगा, सेंटर पे भी गए होंगे तो उसकी पावर को आपने देखा होगा कि आप तो यही बोल सोचते होंगे सूरज सर ने क्यों छोड़ दी, इतनी अच्छी पोस्ट है। तो अपने वहां जाके पावर भी उसको देख रहे होंगे और अच्छे काम को भी समझेंगे आप जाके भविष्य में। तो हम चाहते हैं कि आपके इस हार्डवर्क को हम एक अच्छे से सेलिब्रेट करें और ये किसी के लिए एक प्रेरणा बने, इंस्पिरेशन बने। ठीक है। कोई इसको अपना आपको रोल मॉडल समझ ले कि हाँ मुझे भी उन भैया की तरह हेड कांस्टेबल मिनिस्टर बनना है। ठीक है। आप किसी के आइडल बनो।
तो मैं चाहता हूँ कि मैं आप सभी को उस तरह से सम्मानित करूँ और आपके सम्मान को देखकर और लोग इससे प्रेरित हो सकें, इंस्पायर हों और वो भी तैयारी में लगे। तो हमें ये मौका जरूर दीजिएगा आप सभी, इतने दिनों से हम आपसे जुड़े हुए हैं 1 साल से, तो ये मौका हमें दीजिएगा कि ताकि हम आपका सम्मान कर सके। तो टीचर डे के दिन पे आप सभी से मांग रहा हूँ, आप सभी से, ये वीडियो हालांकि 6 तारीख को अपलोड होगी, रात को अभी 2 बजने वाले में वीडियो बना रहा हूँ, तो 6 तारीख को ही तो अपलोड हो रही है वीडियो। बाकी टीचर डे के अगर आप चाहते हो तो हम आपसे मिलेंगे, बात करेंगे। इस नंबर पे अगर आप पास होते हो तो इस नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो 7311199132। यहाँ पर फिर हम आपसे बातचीत करके फिर आप सभी को हम बताएंगे कि कैसे हो ना, वैसे आयोजन जो भी होगा हम यूट्यूब के जरिए भी आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये रिजेक्शन स्लिप है मेरे भाई, मैं तो चाहता हूँ कि किसी को ना मिले। मैंने कोशिश की आप सभी को हर एक जानकारी, एक छोटी छोटी जानकारी, हर एक छोटी से छोटी चीज़ें आप सभी को बताएं, मगर क्या कर सकते हैं, हर चीज़ तो अनुभव होता है और प्रैक्टिस होती है, और वो उसकी कमी थी आपको, आपने वही गलतियाँ की। चलिए जो हुआ कोई बात नहीं, अब आगे भी आने वाले समय में आपको अच्छा करना जरूरत है। और जिनका भी तो टाइपिंग नहीं हुआ उनको तो राय यही दूंगा कि घबराइएगा मत, अपने ऊपर विश्वास रखिएगा, बातें जो हो रही होने दीजिएगा, अपने ऊपर विश्वास आप रखिएगा बस, ठीक है। बैक स्पेस काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, कई सेंटर पे ऐसा हो रहा है कि जैसे इंदौर वगैरह पे लोग बता रहे हैं कि बैक स्पेस नहीं काम कर रहा है, तो क्या कोई बात नहीं, बैक स्पेस नहीं काम कर रहा तो बैक स्पेस दबा के तो टाइपिंग पास नहीं करने के हो ना, वो तो पहले से मैंने कहा था बैक स्पेस निकाल देना आप। चलिए उसके लिए आप आवाज़ भी उठा सकते हो, ये आपकी जिम्मेदारी, आप आवाज़ उठाओ, क्योंकि मेरी आवाज़ वहाँ तक कोई सुनने वाला नहीं है, ठीक है। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी होप करते हैं कि आप अच्छा करोगे और घबराइएगा मत, बिल्कुल ऑल इज वेल के टाइपिंग करिएगा, बस बाकी टाइपिंग निकल जाएगी, ठीक है। तभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।